आज की इस वीडियो का हमारा टॉपिक है पीसी बिल्ड अंडर 40 के विद ग्राफिक कार्ड, जो कि इस पीसी के अंदर हमारे मस्त अपडेट टाइम सारे के सारे गेम चल जाएंगे 180p लो एंड सेटिंग टू हाई एंड टू अल्ट्रा सेटिंग के ऊपर, जो कि इसमें सारे कंपोनेंट क्लियर हो जाएंगे। कौन सा कंपोनेंट सिलेक्ट करना है अपने इस कंप्यूटर के अंदर, जो कि 40K के बजट के अंदर हमारा डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड आ जाएगा, जो कि ये स्क्रीन पर देख सकते हैं। जो कि इतना वीक ग्राफिक कार्ड नहीं है, पावरफुल ग्राफिक कार्ड है। इसको जानने के लिए वीडियो को आगे पूरा देखें। हमारे इस कंप्यूटर के अंदर हम इस्तेमाल करेंगे CPU के अंदर 12400F, जो कि आई GPU लेस CPU है, जो कि ग्राफिक कार्ड की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि हम इस्तेमाल करेंगे। इसमें 6 कोर 12 थ्रेड देखने को मिलता है। ये 14500 का CPU हमें देखने को मिलता है, जिसकी की मैक्सिमम स्पीड 4.4 GHz है। DDR5 को भी सपोर्ट करता है और DDR4 को भी सपोर्ट करता है। पर ये हमारा मदरबोर्ड 3200 mAh तक रखेंगे। इस CPU से मोस्ट ऑफ द टाइम आप सारे गेम चला सकते हैं। ये मोर देन इनफ ही देखने को मिलता है सारे गेम के अंदर। कुछ ही गेम के अंदर हमें हाई एंड CPU चाहिए। ये CPU हम सिलेक्ट करेंगे अंडर 40K पीसी बिल्ड करने के लिए गेमिंग पीसी बिल्ड के अंदर। हमारे इस कंप्यूटर के अंदर मदरबोर्ड में इस्तेमाल करेंगे Asus Prime H610M का मदरबोर्ड, जो कि 7600 रुपये का आ जाता है। इस मदरबोर्ड के अंदर 64 GB की मैक्सिमम रैम चलेगी, जो कि 2 स्लॉट है, इसलिए 3200 mAh तक लिमिटेड है स्पीड। इसमें IO कनेक्टर के अंदर आपका 2x 3.2 जेन के USB पोर्ट 2x देखने को मिलता है। इसमें USB 2.0 के 2x पोर्ट देखने को मिलता है। फ्रंट पैनल में 3.2 जेन के 2x पोर्ट देखने को मिलता है। 3.1 जेन का 1 पोर्ट देखने को मिलता है। इस मदरबोर्ड के अंदर ग्राफिक आउटपुट पोर्ट दिया गया है, जिसका मैक्सिमम आउटपुट है 4K 60 पर आपको मिलेगा नहीं। इसके लिए आपको F वर्जन के बगैर का CPU लेना पड़ेगा, विदाउट F वर्जन वाला, जो कि 3000 ज़्यादा महंगा देखने को मिलेगा। 17000 का CPU है। इस मदरबोर्ड के अंदर सिंगल 16X स्लॉट है। SSD के लिए PCIe 3.0 की स्पीड हमें देखने को मिलेगी। पहला 4X पे चलेगा, दूसरा 2X पे चलेगा, जो कि NVMe को बूट करता है। इस मदरबोर्ड के अंदर 4 एडिशनल USB 2.0 के 4X पोर्ट का USB पोर्ट का हेडर हमें देखने को मिलता है। इस मदरबोर्ड के अंदर 1 GB का लैन पोर्ट हमें देखने को मिलता है, जो कि 7600 रुपये का मदरबोर्ड है। Asus Prime H610ME। इस मदरबोर्ड को पावर करने के लिए 24 पिन का कनेक्टर लगाना है, दूसरा EPS का 8 पिन का कनेक्टर लगाना है। एडिशनल 4 पिन 8 पिन का ड्यूल EPS हमें नहीं लगाना, सिंगल EPS ही चाहिए इस मदरबोर्ड के अंदर, जो कि यही पावर करेगा। सिंगल EPS 24 पिन कनेक्टर इस मदरबोर्ड को। हमारे कंप्यूटर में गेम्स को चलाने के लिए हम इसमें इस्तेमाल करेंगे XPG और डाटा की रैम 16 GB DDR4 की 3200 mAh की रैम सिंगल स्टिक इस्तेमाल करेंगे। हम इसमें ड्यूल स्टिक इस्तेमाल नहीं करेंगे। ड्यूल स्टिक डाली तो उसको निकल के दूसरी 16 GB की दो लगानी पड़ेगी 32 GB करने के लिए। तो पहले से 16 GB लेगा और दूसरी 16 GB लगा के हम 32 GB रैम कर सकते हैं। अगर किसी को लगानी है अपने रैम, अपने कंप्यूटर के अंदर 32 GB रैम करनी है, तो इसलिए हम इस XPG की रैम को इस्तेमाल करेंगे। 2900 की ये रैम हमें देखने को मिलती है अमेजन के ऊपर। हमारे कंप्यूटर के अंदर गेम्स को चलाने के लिए हम इसमें इस्तेमाल करेंगे एसर का A380 का ग्राफिक कार्ड, जो कि 6 GB VRAM हमें देखने को मिलता है। यह ग्राफिक कार्ड है, जो कि 10,000 का आ जाता है। पर ये स्क्रीन पर आप जो देख सकते हैं वो एसर का A380 ग्राफिक कार्ड है, 15,000 का है। और इसका कोई लिंक हमें देखने को नहीं मिलता है। अमेजॉन फ्लिपकार्ट के ऊपर आप लोकल स्टोर से परचेस कर सकते हैं। एसर का ग्राफिक कार्ड आपका फ्लिपकार्ट के ऊपर आपका 10,000 के अंदर मिल जाएगा, जो कि 180p to 1440p पे हमें गेम कर सकते हैं। कई गेम में 70, कई में 40 FPS तक की इस ग्राफिक कार्ड से हो जाती है। चिपसेट से हमें FPS से हमें गेमिंग के अंदर देखने को मिलेगा। A380 का ग्राफिक कार्ड है, जो कि 6500 XT से ज़्यादा बेहतर देखने को मिलता है। ज़्यादा FPS हमें गेमिंग के अंदर देखने को मिलता है, इसलिए ये ग्राफिक कार्ड इस्तेमाल करेंगे। इसकी कॉस्ट ज़्यादा नहीं है, 10,000 है। और एसरो का मॉडल और दूसरा मॉडल लेने तो वो 15,000 को क्रॉस करते हैं या फिर उसके आसपास है। हमारे कंप्यूटर के अंदर गेम को स्टोर करने के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए इस्तेमाल करेंगे सिलिकॉन पावर की P34A60 की SSD, जिसकी स्पीड 22 MB की रीड एंड राइट की 1600 MB की स्पीड हमें देखने को मिलती है। 2080 के अंदर 512 GB का हमें स्टोरेज इसमें देखने को मिलता है। ये प्राइमरी सोर्स होगा, आपका सेकेंडरी स्टोरेज तो लेना ही पड़ेगा, वरना इसकी स्पीड कम हो जाएगी। 512 GB ज़्यादा नहीं है, पर आप अपने हिसाब से हार्ड डिस्क लगा सकते हैं जब चाहो तब। इसमें सिर्फ 2000
इन्वेस्ट करना आपको, आप इससे कम में भी जा सकते हो बजट कंट्रोल करने के लिए, पर स्पीड कम होगी। हमारे इस गेमिंग पीसी को पावर करने के लिए इस्तेमाल करेंगे कूलम अस्तर MW550 ब्रॉन्ज V2 230 वोल्टेज की पावर सप्लाई, जो कि 4300 की अमेजोन के ऊपर आ जाती है। इस पावर सप्लाई के अंदर SATA 6 इसमें सिंगल EPS सिंगल 24 पिन कनेक्टर, 4x पेरिफेरल कनेक्टर, PCI 6+2 के 2 कनेक्टर जो कि एक ही लगेगा नॉर्मली। अगर ये 380 ग्राफिक कार्ड के अंदर जो कि मेंशन नहीं है और 3050 लिया तो उसमें भी नॉर्मली एक ही लगता है या 2 लगते हैं, ऐसा भी हो सकता है। ये 380 के अंदर इस कनेक्टर की हमें ज़रूरत ना पड़े। इस पावर सप्लाई के अंदर हमें अंडर वोल्टेज, ओवर पावर प्रोटेक्शन, शॉर्ट सर्किट, ओवर टेम्परेचर प्रोटेक्शन देखने को मिलता है। 4300 की पावर सप्लाई है। 650 की तरफ जाना है तो 1100 रुपये ज़्यादा बढ़ जाएगी, 1100 रुपये अगर परचेस करना 650 वाट की पावर सप्लाई, जिसमें ड्यूल EPS और 4x PCI 6+2 के कनेक्टर देखने को मिलेगा। हमारे पीसी को, गेमिंग पीसी के सारे पार्ट को इंस्टॉल करने के लिए इस्तेमाल करेंगे जेब्रोनिक का कैबिनेट। एगोन का कैबिनेट 2700 रुपये का आ जाता है। हमारा जो पीसी है बिना कैबिनेट के 4100 का देखने को मिलता है, जो कि ओवर बजट है, ओवर 40 के। तो इसको कम करने के लिए आप मदरबोर्ड थोड़ा सा सस्ता ले सकते हैं। 60,000 का एसरो का आता है, उसे भी ले सकते हैं। SSD थोड़ी सी सस्ती करो कि यह पॉसिबल तो नहीं है, पर रैम आप दूसरी ले सकते हैं। 100-200 रुपये कम हो जाते हैं। आप कई जगह और तरीके अपना सकते हैं इस बजट को कंट्रोल करने के, जैसे पावर सप्लाई दूसरे ब्रांड का भी ले सकते हैं। इससे थोड़ा बहुत बजट कम हो जाएगा, पर कैबिनेट का बजट कम नहीं होगा। अगर आपका बजट अभी नहीं है तो बाद में भी आप परचेस कर सकते हो कैबिनेट, या फिर इसे सस्ता ले सकते हो, या फिर दूसरे ऐसे ब्रांड जो कि बहुत ज़्यादा सस्ते मिले वो भी ले सकते हो। पर इससे आपकी पीसी की प्रोटेक्शन में कुछ दिक्कत आ सकती है, रिस्क आ सकते हैं। अगर आप दूसरे ब्रांड की अंडर रेटेड पावर सप्लाई लेना चाहते हो वो भी ले सकते हैं बजट कम करने के लिए। इस पीसी को आप अंडर 45 के भी मान सकते हैं, जो कि 40,000 का हमारा बजट है, पर थोड़ा सा बढ़ जाता है हर पीसी के अंदर, जो कि आप थोड़े से भी मैंने बताया, जैसे कि रैम है जिसकी दूसरी ले सकते हैं, जो कि दूसरे ब्रांड की रैम ले सकते हैं, पर इसमें वो थोड़ी सी प्रोटेक्शन देखने को नहीं मिलेगी। आप पावर सप्लाई दूसरे ब्रांड की ले सकते हैं, लोन की भी पावर सप्लाई ले सकते हैं, पर थोड़ा बहुत रिस्क आ जाता है। इस तरह ये हमारी वीडियो ख़त्म होती है अंडर 40 के गेमिंग पीसी बिल की। आप अपना बजट इस तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं। इस तरह ये हमारी वीडियो ख़त्म होता है गेमिंग पीसी बिल अंडर 40 के या फिर 45 के।